कोई बात नहीं, चलो तुम मेरे घर चलो, उधर मत देखो, आओ चलो। हेलो। अरे तुम बाहर क्यों खड़े हो, अंदर आओ। जब हम घर में घुसते हैं तो इंसान हमें मारते हैं ना, इसीलिए मैं अंदर नहीं आ रहा। अरे अब से तुम्हारा ही घर है, अंदर आओ। लो ये टेस्टी डॉग फूड खाओ। अरे तुम खा क्यों नहीं रहे हो? मैं हर रोज कूड़े में से खाना निकाल के खाता हूँ ना, तो मुझे डर लग रहा है इतना अच्छा खाना खा के कहीं मैं बीमार ना पड़ जाऊँ। अरे खा लो, नहीं पड़ोगे बीमार। ठीक है। लो बॉल कैच करो। अरे तुम बॉल क्यों नहीं पकड़ पाए? जब मैं सड़क पर रहता था ना, तब मेरे पास कोई खिलौना नहीं था, तो मुझे पता नहीं है बॉल को कैसे पकड़ते हैं। ले।